हेलो गाइस, नमस्ते। देखो, मेरे भाई का आज खांसी और जुकाम हुआ है, तो ये जो कि बीमारी का इलाज कर रहा है और बिन दवाई का। तो इसे पूछते करता कैसे है। इसे मैं कब से करूँ, दवाई खा ले, लेकिन दवाई नहीं खा रहा। तो आप लोग को बताती हूँ कि ये कैसे ठीक होता है। ठीक है, इसी से पूछते हैं इसका इलाज। चल भाई, शुरू हो जा। हेलो भाई, सबको नमस्ते। इसका जो इलाज है, आप तेल लीजिए थोड़ा सा और तेल को गर्म कीजिए। इसमें लहसुन लहसुन है। गार्लिक गार्लिक ले लीजिए, उसे लहसुन खाते हैं भोजपुरी में। तो और 2 चम्मच तेल सरसों का। ये देखिए आपके सामने और लहसुन, साबुत साबुत बड़ी लहसुन है। बड़ी बड़ी कलियां होती है ना, उसे छील लो। इसको इसमें डाल दीजिए। तावे पे कटोरी में करके, ये तावे पे कर रहा है, आप कटोरी में भी कर सकते हो। करके इसे पकाओ अच्छे से, गोल्डन होने तक की इसे पकाओ। ठीक है, अब इसे पकने में थोड़ा टाइम लगेगा।